एपिसोड 6 एयर फ्राई रेसिपी। आज हम बनाएंगे चिकन विंग्स जो कि बहुत ही जूसी, अंदर से आप जूसी, बाहर से क्रंची। तो सबसे पहले आप चिकन विंग्स ले लीजिए, जिंजर गार्लिक अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के मिक्स कर लीजिए। बेसिक सा मसाला है जो कि मैं कैप्शन में मेंशन कर दूंगी। अगर आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा तो एकदम बिल्कुल मेरे जैसा चिकन विंग्स तैयार होगा। आप इसको 30 मिनट्स के लिए रेस्ट रख दें। उसके बाद 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर को डाल के अच्छे से मिक्स करके आप एयर फ्राई में 180 सेल्सियस डिग्री में 20 मिनट्स के लिए इसे बेक कर लीजिए। आपका गर्मा गर्म चिकन विंग्स तैयार है। होप यू लाइक इट।